الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت إذا دخل العشر الأخير كان يجتهد فيه ما لا يجتهد في غيره وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا كان دخل العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك إلى آخر الآيات والأحاديث برادران اسلام دینی اور ملی بھائیو نوجوان دوستو احباب اور بزرگو قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں رمضان کا یہ بابرکت مہینہ بڑی تیزی کے ساتھ ہم سے گزر رہا ہے اس کے شب و روز اس کی قیمتی گھڑیاں اس کے بابرکت لمحات تیزی کے ساتھ ہم سے رخصت ہو رہے ہیں ہماری اور آپ کی جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ ہم تیزی کے ساتھ وقت کا تدارک کریں اور جس طرح سے ایک حریص اور لالچی تاجر ہوتا ہے کہ وہ وقت کے سمٹنے کے ساتھ ساتھ اپنی سرگرمی کو بڑھا دیتا ہے جس طرح سے وقت کم ہوتا جاتا ہے اسی طرح سے وہ سرگرمی بڑھا کر کے رفتار بڑھا کر کے کم وقت سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے اسی طرح سے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت پانے کے لیے اپنی مغفرت کے لیے اپنی معافی کے لیے اپنی گردنوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے جہنم سے چھڑانے کے لیے آزاد کرانے کے لیے تیزی کے ساتھ رمضان کی ان قیمتی گھڑیوں کا مقابلہ کرنے اور ساتھ دینے کی ضرورت ہے ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے آپ کا اسوہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ماہ رمضان میں اتنی محنت کرتے تھے عبادت میں جتنی آپ غیر رمضان میں نہیں کیا کرتے تھے اور رمضان کے آخری عشرے میں آپ جتنی محنت کرتے تھے اتنی محنت کرتے تھے جتنی آپ اس کے پہلے دو عشروں میں نہیں کیا کرتے تھے یہ ہماری اور آپ کی تربیت کے لیے ہمیں اور آپ کو رغبت دلانے کے لیے شوق دلانے کے لیے زیادہ سے زیادہ نیکیاں حاصل کر لینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک فضل ہے کہ وقت سمٹ رہا ہے جس قدر سمٹ رہا ہے اسی قدر وہ اور زیادہ قیمتی اور انمول ہوتا جا رہا ہے اس لیے ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اگر یہ عشرہ آخری ہے اور ہم اس کے آخری عشرے میں وقت گزار رہے ہیں تو ہم ذرا جائزہ لے لیں کہ ہم نے پہلے دونوں عشروں میں کیا کوتاہیاں کی ہیں کیا سستی کی ہے کیا کاہلی کی ہے اور کیا کچھ ہم سے خیر کے نیکی کے کام فوت ہو گئے ہیں چھوٹ گئے ہیں ہم اس کی تلافی کرنے کی کوشش کریں اگر ہم سے واقعی کوتاہیاں ہوئی ہیں تو یہ تلافی کرنے کا بہت ہی اچھا موقع ہے زیادہ سے زیادہ اس وقت کا استغلال کریں زیادہ سے زیادہ اس وقت کا استعمال کر کے اپنے نام عمل کو نیکیوں سے بھریں اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے زیادہ سے زیادہ اعمال خیر انجام دیں یہ ہماری سب سے بڑی ذمہ داری ہے اس حوالے سے اگر ہم نے اس وقت بھی کوتاہی کا ثبوت دیا سستی کا ثبوت دیا تو حقیقت میں یہ بہت بڑے خسارے کی بات ہوگی بہت بڑا خسارہ ہوگا میرے بھائیوں میرے بزرگوں اس موقع پر جبکہ ہم آخری عشرے کے ایام سے گزر رہے ہیں اور آج رمضان کی 22 تاریخ ہے ایک ہفتہ ہمارے لیے مزید اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابھی موقع دیا ہے کہ ہم نیک اعمال میں وقت گزار لیں اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کم وقت میں کرنے کی کوشش کریں اس موقع پر میں اپنے آپ کو نصیحت کرنے کے لیے اور آپ حضرات تک اللہ کے کلام اللہ کے نبی علیہ السلام کے فرمان کی روشنی میں کچھ باتیں بطور تذکیر اور یاد دہانی کرنا چاہتا ہوں دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو آپ کو سبھی بھائیوں کو بہنوں کو رمضان کی ان بابرکت گھڑیوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور استغلال استحصال کی توفیق عطا فرمائے کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں سمیٹ لیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے رمضان کی آمین رب
रब्बुल आलमीन। रमज़ान के हवाले से एक बात हम और आप हमेशा सुनते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कसम खा करके फरमाया था, वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही लखलूफु फमिस साइमी अतयबु इंदल्लाहि मिन रीहिल मिस्क। आपने फरमाया था, अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन रोजेदार के मुंह की बू जो मैदे के खाली होने की वजह से, इंसान चूंकि रोजेदार होता है तो खाने पीने से एतराज करता है और मैदे के खाली होने की वजह से एक तरह की बू निकलती है मुंह से, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अतयबु इंदल्लाहि मिन रीहिल मिस्क, ये अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ मुश्क की खुशबू से भी ज्यादा पाकीज़ा है। गौर करने की बात है कि एक चीज जिसको हम बू समझते हैं, एक ऐसी स्मेल जो इंसान को पसंद नहीं आती, उसे इंसान कराहत महसूस करता है, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ वो मुश्क से भी ज्यादा पाकीज़ा है। क्या वजह हो गई कि एक चीज जो इंसानी तबीयत कराहत महसूस करती है वो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ मुश्क से भी ज्यादा पाकीज़ा तर है? वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि ये जो कुछ है ये अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के नतीजे में है, ये अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी के नतीजे में है, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामील के नतीजे में है, अल्लाह तबारक व तआला की मनहियात और अल्लाह तबारक व तआला की पाबंदियों पर कारबंद रहने के नतीजे में है। जाहिर है कि ये जो बू आ रही है ये हमारी किसी कोताही की वजह से नहीं है, हमारे किसी गुनाह और बदामली की वजह से नहीं है, हमारे किसी खलल की वजह से नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने बंदगी का एक अंदाज ये बतलाया है कि खाने से पीने से और दीगर बहुत सारे मुफ्तरात से अपने आप को बचाओ। सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक एक बंदे मोमिन उस पर कारबंद है, उसके नतीजे में मैदा खाली है, मैदे में खाने पीने की गिजा नहीं जा रही है, इसके नतीजे में एक किस्म की बू निकलती है जिसको खलूफ कहा गया। अल्लाह के नबी रिसातुसलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक तआला के यहाँ ये चीज मुश्क से भी ज्यादा पाकीजा है। तो अल्लाह की बंदगी, अल्लाह तबारक तआला की ताबेदारी, अल्लाह तबारक तआला की रिजा का हुसूल, अल्लाह तबारक तआला की खुशनूदी की तड़प एक ऐसी चीज है जो एक करीब चीज को भी महबूब बना देती है, एक नापसंदीदा चीज को भी पाकीजा बना देती है। ये अल्लाह तबारक तआला का फजल है हम बंदगान के साथ में, अल्लाह तबारक तआला के इन रोजेदार और साइमीन के साथ में ये फजल अल्लाह तबारक तआला ने अता फरमाया। और ये कोई अजीब बात नहीं है, अजीब बात नहीं है, अल्लाह तबारक तआला के दीन का निजाम ही कुछ ऐसा है, जहां जहां बंदगी के नतीजे में, जहां जहां इबादत के नतीजे में, जहां जहां अल्लाह तबारक तआला की रिजा और खुशनूदी के नतीजे में ऐसी कोई चीज जाहिर होती है, बज़ाहिर वो बुरी लगे, बज़ाहिर वो नापसंदीदा हो, बज़ाहिर इंसानी तबीयतें उससे दूरी अख्तियार करती हों, वो अल्लाह तबारक व तआला के हैं महबूब बन जाया करती हैं, पाकीज़ा बन जाया करती हैं, खुशबूदार बन जाया करती हैं और अल्लाह तबारक व तआला के हैं उसका मकाम बढ़ जाया करता है। उसकी मिसालें आप गौर करें, एक तो हमारे सामने माह रमज़ान की मुनासबत से, सियाम के महीने की मुनासबत से ये हदीस हमारे सामने है, लेकिन इसकी शवाहिद और भी बहुत सारी जगहों पर मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर आप जिहाद की मिसाल ले लें, जिहाद फी सबीलिल्लाह, जिहाद फी सबीलिल्लाह के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, और याद करें, याद रखें कि जिहाद फी सबीलिल्लाह का मतलब जिहाद फी सबीलिल्लाह, ना कोई इसका मतलब दंगा है, ना इसका मतलब आतंक है, ना इसका मतलब कोई टेररिज्म है, ना इसका मतलब कोई इजराम और फसाद है, ना इसके नतीजे में कोई किसी जान माल इज्जत आबरू को नुकसान पहुंचाना है। अल्लाह तबारक व तआला की किताब और नबी की सुन्नत की रोशनी में जिसको जिहाद कहा जाता है, फी सबीलिल्लाह मन कातला लितकून कलिमतुल्लाहि हियल उलिया फहुवा फी सबीलिल्लाह, इस सियाक में, इस तनाजुर में इस मसले को समझें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो अल्लाह की राह में जिहाद करने के लिए निकलता है, अल्लाह की राह में जिहाद करने के लिए निकलता है, वो जाहिर सी बात है कि मैदानी कारजार में उतरता है, धूल से सामना पड़ता है, मिट्टी से सामना पड़ता है, गर्द गुबार से सामना पड़ता है। अल्लाह के नबी रिसातुस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह की राह के मुजाहिद के जिस्म में, उसके बाल में लगने वाला गुबार और जहन्नम की आग का धुआं, ये दोनों चीजें कभी इकट्ठा नहीं हो सकती हैं। वो जो गुबार है अल्लाह तबारक तआला की राह में लगा है, वो धूल मिट्टी, वो मैल कुचैल जो लगा है, वो अल्लाह तबारक तआला के यहां बाई से फजीलत बन गया है, क्योंकि बंदा खेल कूद की वजह से गर्द गुबार में नहीं अट रहा है, बल्कि अल्लाह तबारक तआला की रिजा के लिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए, बारगाह रब में ऊंचा मकाम पाने के लिए अल्लाह की बारगाह, अल्लाह तबारक तआला की राह में जिहाद कर रहा है, वो चीज फजीलत वाली बन गई। आगे बढ़े, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इस शख्स की शहादत हो जाए, उसका खून अल्लाह तबारक तआला की राह में बह जाए,
जख्म लग जाए या उसकी शहादत हो जाए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो खून जो बदबूदार हो जाता है, जो सड़ करके इस कदर करीब हो जाता है इंसानी तबीयतें उसे बर्दाश्त नहीं कर सकती, लेकिन चूंकि वो अल्लाह की राह में जख्म लगा है, उस अल्लाह की राह में शहादत उसे मिली है, इसलिए वो खून भी अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ अजीब गरीब फजीलत वाला है। अल्लाह के नबी ने फरमाया मा मिन मकलूमिन युक्लमु इल्ला जाअ यौमल क़ियामती व कलमुहु यदमा। अल्लाह के नबी ने फरमाया जिस शख्स को भी अल्लाह तबारक व तआला की राह में जिहाद करने के नतीजे में जख्म लगता है, खून जारी होता है उसके जिस्म के किसी गोशे से, ऐसा शख्स क़ियामत के दिन जब आएगा, चाहे शहीद हो गया हो या जख्मी हुआ हो और फिर उसका जख्म ठीक हो गया हो, अल्लाह के नबी ने फरमाया जब वो क़ियामत के दिन आएगा तो उसके उस जख्म से बिल्कुल ताजा खून बह रहा होगा, इल्ला वजुरहु यस्उबु दमन, उसके जिस्म से खून बह रहा होगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लौनु लौनु दम व रीहु रीहुल मिस्क, उसका रंग तो खून के जैसा सुर्ख होगा लेकिन उस खून से मुश्क जैसी खुशबू आ रही होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पैगाम हमें बतला दिया है, क्योंकि अल्लाह की राह में यह काम हो रहा है, अल्लाह की रिजा के लिए हो रहा है, खुशनूदी के लिए काम हो रहा है, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ ये चीज भी पसंदीदा बन जाती है। हज बैतुल्लाह की मिसाल भी आपने सामने रखे हैं, सरसरी तौर पर अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया जब एक बंदा अल्लाह तबारक तआला की राह में निकलता है, हज बैतुल्लाह भी अल्लाह की राह है, हज बैतुल्लाह के बारे में भी अल्लाह के नबी ने फरमाया ये फी सबीलिल्लाह। मेरे भाइयों, एक बंदा अल्लाह ताला की रिजा के लिए हज बैतुल्लाह के लिए मक्का मुकर्रमा का सफर करता है, जब वो हज के अय्याम में अरफा से गुजरता है, अरफा में जब वो क़याम करता वुकूफ करता है, उस वक्त उसके बाल उड़े हुए होते हैं, उसके जिस्म पर गर्द गुबार होता है, धूल मिट्टी होती है, अल्लाह तबारक व तआला अरफा की शाम को अहले अरफा जो अरफा में हैं उनके ऊपर अपने फरिश्तों के बीच में फख्र करता है, अपनी मलाइका पर फख्र करता है, अंदुरु इला इबादी हाउला जाऊनी शोसन गोबरन, मेरे बंदों को जरा देखो फरिश्तों, ए मुकर्रब फरिश्तों जरा इन बंदों को देखो किस तरह से मुझे राजी करने के लिए आरफा के उस चटियल मैदान में जहां धूल है, मिट्टी है, गर्द गुबार है, धूप है, वहां पर वो मौजूद है, रुके हुए हैं, शोसन गुबरन, उनके बाल बिखरे हुए हैं और उनके जिस्म धूल मिट्टी से अटे हुए हैं। बता भला बताइए अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के नतीजे में होने वाली चीज किस तरह से अल्लाह तबारक व तआला के महबूब बन जाया करती है। मेरे भाइयों, ये रमजान का रोजा है जो सबसे ज्यादा फजीलत वाला रोजा है, सबसे ज्यादा अहम तरीन रोजा है दुनिया का, इससे ऊंचा रोजा कोई नहीं दुनिया के अंदर। इस माह रमजान के अंदर हमें अल्लाह तबारक व तआला जीने की रहने की तौफीक अता फरमाई है, सेहत से तंदुरुस्ती के साथ हम जिंदा हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें मौका दिया, हमें यहां तक पहुंचाया अल्लाह तबारक व तआला ने, अब मजीद जो लम्हात बाकी बचे हैं अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला इसका खातिर खा हम सब फायदा उठा सकें और ज्यादा से ज्यादा इस कम वक्त में नेकियां करके अपने दामन मुराद को नेकियों से भर सकें, अल्लाह तबारक व तआला की मगफिरत, उसकी माफी और उसकी तौबा हासिल कर सकें। जब बंदा तौबा करता है, यानी बंदा गुनाहों से पलट कर अल्लाह की तरफ लौटता है, तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी फजल के साथ बंदे की तरफ लौट जाता है, अपनी रहमत के साथ बंदे की तरफ लौट जाता है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने भी फरमाया अल्लाह तआला बड़ा तवाब है, यानी तौबा कबूल करने वाला है, बंदा तौबा करने वाला है अल्लाह तबारक व तआला बंदे की तौबा कबूल करने वाला है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये आखिरी अशरे की जो चंद रातें या चंद दिन बाकी बचे हैं, ये हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है, हमें चाहिए कि इसकी कदर कर लें, इसे फायदा उठा लें, ऐसा ना हो कि वक्त भी चला जाए, अब भी ख्वाब गफलत में गुजर जाए, ऐसा ना होने पाए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीसें हमारे सामने हैं, अल्लाह के नबी सल्लम के बारे में उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाती हैं कि रमज़ान के बाहर आपकी मेहनत जो होती थी उससे ज़्यादा मेहनत रमज़ान में होती थी, और रमज़ान के आखिरी अशरे की मेहनत बकिया दो अशरों से ज़्यादा हुआ करती थी। माला यज्तहिदु फी गैरिही, उसके अलावा जितनी मेहनत करते थे उससे कहीं ज़्यादा मेहनत आप इबादत में, रियाजत में। मेरे भाइयों,
इस आखिरी अशरे को गुजारा करते थे, आपका तरीका था। हमें चाहिए कि हम भी इसकी कदर करें। रमजान के आखिरी अशरे में जो खुसूसी इबादात हैं, खुसूसी आमाले सालेहा हैं, खुसूसी हसनात हैं, इसका खास तौर पर एहतमाम करें। यह हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। ऐसे ही हम ये भी गौर करें कि आखिरी अशरा जब इतनी फजीलत वाला है तो इसके अंदर सबसे बड़ी जो बात है कि वो इसके अंदर कद्र की रात है, जिसका खुसूसी जिक्र अल्लाह के कलाम की दो आयतों में, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीसों में। आप सोचें कि रमज़ान के आखिरी अशरे में है कद्र की रात, और आखिरी अशरे की ताक रातों में से किसी रात में है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तरगीब, इसका शौक दिलाते थे। कब? जब रमज़ान शुरू होता था। अगर रमजान के रोजे की शुरुआत के वक्त अगर रोजे के अलावा किसी बात की तरगीब दिया करते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इसी की तरगीब देते थे कि साथियों, ये जो रमजान है, इसका रोजा फर्ज है, इस महीने में एक रात ऐसी ऐसी है जो 1000 महीनों से बेहतर और अफजल है। रमजान शुरू होने से पहले ही, यह रमजान शुरू होते ही, अय्युहन्नास इन हाज़ा शहर कद हज़रकुम शहरु रमजान शहरु मुबारकुन, ए लोगो ये रमजान का महीना है, आ रहा है, बाबरकत महीना है, ये साया फगन हो रहा है तुम्हारे ऊपर। और याद रखो, फीही लैलतुन खैरुम मिन अल्फ शहर, एक रात इस महीने के अंदर ऐसी है जो 1000 महीनों से बेहतर है, 1000 महीनों से बेहतर है। लोग काउंट करते हैं जब उलमा, तो वो 83 साल से भी ज्यादा की मुद्दत बन जाती है। भला बताओ कि किसे 83 साल की उम्र मिलेगी, और किसे मिलेगी, जिसे मिलेगी वो क्या वाकई 83 साल अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी कर सकेगा, कितना एहतमाम करेगा, कितनी गफलत से गुजरेगा, अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई नहीं जानता। इसलिए ये कितनी बड़ी फजीलत की बात है कि हमें अल्लाह तबारक व तआला इन रातों में से किसी रात में, कद्र की रात है, बाबरकत रात है, अल्लाह तबारक व तआला इबादत और बंदगी करके उसके उससे मुरादमंद होने की तौफीक अता फरमाए। ऐसा ना हो कि वो रात चली जाए और हम ख्वाबे गफलत में रह जाएं। मेरे भाइयों, इसी रात की फजीलत को हासिल करने के लिए ये एतिकाफ की इबादत मशरू हुई है, इबादत मशरू हुई है एतिकाफ की, कद्र की रात की तलाश करने के लिए। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने पहले रमजान के पहले अशरे में एतिकाफ किया, फिर आपको बताया गया कि पहले अशरे में ये रात नहीं है, फिर आपने दूसरे अशरे का एतिकाफ किया, फिर आपको अल्लाह की तरफ से बतलाया गया कि ये दूसरे अशरे में भी नहीं है, फिर आपको ये तय कर दिया गया कि अब ये तीसरे अशरे ही में है, और उसकी ताक रातों में से कोई रात होना ज्यादा ताकीदी है। ये बात अल्लाह के नबी को बतलाई गई। उसके बाद से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हमेशा आखिरी अशरे के में एतिकाफ किया और करते रहे, उम्र तक करते रहे, हत्ता फारकत दुनिया, यहां तक कि आप दुनिया से रुखसत हो गए। बहरहाल मेरे भाइयों, आखिरी साल जब आप, जिस साल आपकी वफात हुई, उस साल आपने 20 दिनों का एतिकाफ किया था, दूसरे और तीसरे अशरे का। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तो अब आप सोचें कि मुस्तकिल इबादत इसलिए मशरू है ताकि हम कद्र की रात की तलाश कर सकें, उसे पा सकें। हतमी तौर पर मेरे भाइयों, हतमी तौर पर जब इबादत करेगा बंदा, तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि वो कद्र की रात से महसूस होगा, मुस्तफीद होगा, और उसे शर्फ याब हो सकेगा। ये सबसे बड़ी बात है। उसके अलावा रमजान के आखिरी अशरे में जो सबसे अहम चीज है मेरे भाइयों, जिसका जिक्र रमजान के मसले में, क्याम के मसले में, सियाम के मसले में, क्याम रमजान के मसले में, उसके अलावा तरगीब के मसले में जो एक बात खास तौर पर रमजान से जुड़ी हुई है, वो है मगफिरत और बख्शिश। आप गौर करें, मगफिरत और बख्शिश, माफी का तज़किरा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब मनसामा रमजान, जो रमजान के रोजे रखेगा ईमान एहतिसाब के साथ, उसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। ऐसे क़याम रमजान करेगा, पिछले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। कद्र की रात में इबादत करेगा, पिछले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। ये बार बार गुफिरा लहू, गुफिरा लहू, गुफिरा लहू, बार बार कहा जा रहा है। और उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आपने फरमाया, رغم انف عبد دخل عليه رمضان ثم انسلخ فلم يغفر له। वो आदमी महरूम है, उस आदमी की नाक मिट्टी में मिल जाए जिसे रमजान का महीना मिले और आकर के चला जाए और वो अपनी मगफिरत न करवा सके। रमजान मगफिरत के लिए है, सियाम मगफिरत के लिए, क्याम मगफिरत के लिए, क्याम रमजान, क्याम लैलतुल कद्र मगफिरत के लिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जब ये सारा मामला साजगार है, जन्नत के दरवाजे खुले हुए हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद हैं, उसके बाद भी इंसान अपनी मगफिरत नहीं करवा पाता है, तो इसका मतलब यह है कि फिर वो महरूम है। इसी बात को अल्लाह के नबी ने शुरू में ही कह दिया था कि वो जो रात है 1000 महीने से बेहतर, जो उसकी फजीलत से महरूम होगा, वही होगा जिसकी मुकद्दर में महरूमी लिखी हुई होगी।
वरना जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने महरूम नहीं किया है वो ज़रूर फ़ायदा उठा लेगा इससे। तो एक बात तो ये हो गई। अब अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुनवरीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा अल्लाह के नबी, अगर मुझे ताक रात में से कद्र की रात मिल जाए तो भला बताइए कि मैं क्या कहा करूँ, मैं क्या कहा करूँ, माज़ा अकूलु फीहा, मैं क्या कहूँ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की वो दुआ भी इसी नुक्ते पर है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफून तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ु अन्नी, ए अल्लाह तबारक व तआला तू बड़ा माफ़ करने वाला है, बड़ा बख्शने वाला है, बड़ा गुनाहों पर पर्दा डालने वाला है, इन्नका अफून तुहिब्बुल अफ्वा, और तू माफ़ करना पसंद करता है, तू बंदों को गुनाहों बंदों के गुनाहों को माफ़ कर दे, तुझे पसंद है, महबूब है, फाफवानी, इसलिए अल्लाह तबारक तआला मुझे भी माफ़ फरमा दे। तो आप सोचिए कि ये सबसे बुनियादी काम है कि हम अल्लाह तबारक तआला से खुसूसियत के साथ इस आखिरी अशरे में ताक रातों में ख़ास तौर पर हम अल्लाह तबारक तआला से मगफ़िरत का बख्शिश का सवाल करें। ऐसे ही हमारी तिलावत कुरान करीम की शरह बढ़ जानी चाहिए, हमारे इस्तिग़फ़ार की मिकदार बढ़ जानी चाहिए, हमारे तौबा करने की मिकदार पड़ जानी चाहिए। ऐसे ही हमें चाहिए कि हम इस महीने के आखिरी अशरे के इन अय्याम में हम ज्यादा से ज्यादा सदका करें, खैरात करें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बारे में जानते हैं, सहाबे किराम के बारे में, ताबईन के बारे में इतने सारे वाकयात, अगर किसी के पास कुछ नहीं होता था, घर में प्याज हुआ करती थी प्याज, तो उसे भी लेकर के आते थे और अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के लिए किसी गरीब को सदका कर दिया करते थे। प्यास क्यों लेकर के आए हो? इसलिए कि घर में यही था और मैं चाहता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला को राजी करूं, इसलिए जो था वही लेकर के आ गया। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, तो आखिरी अशरे की इन रातों को इन दिनों को गनीमत समझना हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। इसकी कदर करें, इसकी किल्लत के साथ सिमटने के साथ साथ जज्बा और ज्यादा बढ़ जाए और शौक और ज्यादा बढ़ जाए, मेहनत और ज्यादा बढ़ जाए। यह पैगाम है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों के अंदर, इज़ा दखल अल-अश्रु अहया लैलहु व अयक़ज़ा अहलहु व शद्दा मिज़रहु, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये उस्वा है, ये आपका आइडियल है, आईना है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुनवरीन आयशा बयान फरमाती है। आखिरी अशरा शुरू होता तो तीन बातें आप रात को जिंदा करते, रात को जिंदा करते, इसका माना उन्होंने क्या बयान फरमाया, रात को जिंदा करते यानी रात पूरी या ज्यादातर हिस्सा रात का, ज्यादा हिस्सा या पूरा हिस्सा भी बाज़ रिवायतों के मुताबिक कभी कभार पूरा पूरी पूरी रात या ज्यादातर हिस्सा इबादत में गुजारते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की तिलावत है, इस्तिग़फ़ार है, तौबा है, दुआएं हैं, अल्लाह तबारक व तआला से मुनाजात है, अल्लाह तबारक व तआला से तन्हाई में रोना है, ये तरीका था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और ये मामूल तो ऐसे भी अल्लाह के नबी का हमेशा था। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे के पास तशरीफ ले गए, अम्मा आयशा के हुजरे के पास, और आपने आवाज दी, अल्लाह के नबी फजर की इकामत का टाइम हो चुका है, तशरीफ लाइए, इमामत कराइए। बयान करते हैं कि मैंने देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें आंसुओं से लबरेज हैं, ऐसा लगता है कि पूरी रात रोते रहे हैं, दाढ़ी पर तरावट के आसार नजर आ रहे हैं। मैंने पूछा अल्लाह के नबी क्या मसला है, क्या मसला है, आप क्यों रो रहे हैं, रोने की क्या वजह है? अल्लाह के नबी ने फरमाया मसला यह है कि आज की शब मुझ पर एक ऐसी आयत करीमा उतरी है, वैलुन लिमन क़रअहा वलम यतफक्कर फीहा, जो आयत करीमा को पढ़े और गौर न करे कि अल्लाह तबारक व तआला इसमें क्या कहता है, तो उसके लिए वैल है, बर्बादी है, तबाही है और बुरा अंजाम है। यह बात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाई। कौन सी आयत करीमा है मेरे भाई? इन फी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الى اخر الآيات। तो कहने का मतलब यह है कि रातों रात रो करके गुजारने वाले वो नबी अपनी उम्मत के गम में, अपनी उम्मत की हिदायत के लिए फिक्रमंदी की वजह से, और मेरे भाइयों अपने गुनाहों की बख्शिश मगफिरत के लिए, जबकि आपके अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए गए थे, ये उस्वा है हमारे लिए। हमें भी चाहिए कि हम भी इस उस्वे को अपनी जिंदगी में नाफिज करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको इसकी तौफीक अता फरमाए और हम इस महीने की कद्र कर सकें। ऐसा ना हो कि हमारी जिंदगी का ये कीमती लम्हा रुखसत हो जाए और हमें कफे अफसोस मिलने के सिवा कुछ ना मिल सके। तो एक बात होगी आहया लैलहू, अपनी रात जिंदा करते थे। ये जागने का जो लफ्ज है ना, कभी कभी गलत माने में इस्तेमाल हो जाता है। रात जागना
रात जागने का मतलब ये नहीं कि आदमी कैसे भी जागे, जागने वाले तो ऐसे आजकल भी जागते हैं, पहले से भी जागते हैं 2 बजे 3 बजे, आजकल सोशल मीडिया ने अक्सर लोगों को जगा रखा है, इल्ला मन रहीम अल्लाह। लेकिन मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की जिक्र में, दुआ में, इस्तिगफार में, तिलावत में, तस्बीहात में, इसमें गुजार करके हम जागे, तब जाकर के अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ इहयाउल लैल का अजर और सवाब हमें मिल सकता है। ऐसा ना हो कि हम जागें तो लेकिन मुहासबा करने के लिए सुबह सादिक के वक्त बैठें कि हमारी 4 घंटे की, हमारी जिंदगी का जो 4 घंटा गुजरा है, 5 घंटा गुजरा है, इसमें हमने कितना वक्त अल्लाह की इबादत में गुजारा है। मैं याद रखूं मेरे भाइयों, कोई लम्हा मोमिन की जिंदगी का खाली नहीं जाना चाहिए, मुनकर के साथ तो नहीं गुजरना चाहिए, खाली भी नहीं जाना चाहिए, खाली वक्त भी नहीं गुजरना चाहिए। मोमिन का काम यह है कि जिंदगी का एक दिन गुजरता है, सुबह होती है, शाम हो जाती है, गुरूब हो जाता है दिन, उसे मुहासबा करना चाहिए। मुझे आपको सबको मुहासबा करना चाहिए कि गुजरने वाला दिन जो गुजर गया, जिंदगी का एक सफा खत्म हो गया, हमने उसमें कितना खैर और नेकी का काम किया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे, आप अलैहिस्सलाम दुआ करते थे, आप खुद दुआ करते थे, आपका तरीका यही था मेरे भाइयों, आप दुआ करते थे उम्मत के लिए सबक, उम्मत के लिए पैगाम, आप कहा करते थे, अल्लाहुम्मा जअलिल हयाता ज़ियादतन ली फी कुल्ली खैर वजअलिल मौत राहतन ली मिन कुल्ली शर। ऐ अल्लाह तबारक व तआला, मेरी जिंदगी में अगर इजाफा होता है, एक दिन जिंदा रहता हूं, तो मुझे उसके बकदर अपनी नेकियों में इजाफा करने की तौफीक अता फरमा, और अगर हमारी जिंदगी में नेकियां नहीं है, तो फिर बेहतर यह है कि मौत मिल जाए और जिंदगी के मसाइल से राहत मिल जाए, हर शर से राहत मिल जाए। यह तरीका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। तो हमारी जिंदगी का यह सबसे जो कीमती लम्हा है ना, उनमें से एक कीमती लम्हा यह भी है। अल्लाह तबारक व तआला हमें इसको खालिस अल्लाह तबारक व तआला की रिजा में गुजारने की तौफीक अता फरमाए। एक बात, दूसरी चीज यह है, अयकदा अहलहु, अपनी बीवी को, अपने बीवियों को जगाते थे। एक बहुत अहम चीज है मेरे भाइयों, ऐसा नहीं है कि हम खुद गर्जाना रवैया अख्तियार करें, हम खुद जो है उठ जाएं, इबादत करें, मस्जिद में चले जाएं, दुआएं करें, इस्तिगफार करें, कुरान की तिलावत करें, और ये ना सोचें कि घर में बच्चों का क्या हाल है, बीवी का क्या हाल है। वो भी अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करे, उसे उठाना चाहिए, उसे जगाना चाहिए, बेदार करना चाहिए। और हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में बाकायदा रिवायत मौजूद है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आम दिनों में भी, रमज़ान नहीं, रमज़ान तो है ही, रमज़ान के अलावा भी, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियामुल लैल करते, आप रात को उठ करके नमाजें पढ़ते, उसके बाद जब सुबह सादिक से पहले आप वितर की नमाज पढ़ने जाते, पढ़ना शुरू करना होता आपको, तो उससे पहले आप उम्मुल मोमिनीन आयशा को जगाते, आयशा उठो, आयशा उठो, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो। और मैं यूकिज़ु सवाहिबल हुजुरात, इन कमरों में सोने वालियों को कौन जगाएगा। अल्लाह के नबी रिसातुस्सलाम अपनी बीवियों को ललकारते थे, उठो उठो, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला की रहमत हो उस बंदे पर जो उठे रात को और अपनी बीवी को जगाए, अगर ना जागे तो पानी की छींटे मार करके जगाए, ताकि वो भी उठ करके अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करे। और अल्लाह की रहमत हो उस खातून पर जो उठ करके अल्लाह की इबादत करे, अपने शौहर को जगाए, अगर वो उठ जाए तो ठीक है, और ना उठे तो पानी की छींटे मार करके उसे जगाए। ये अल्लाह के नबी रिसातुस्सलाम का उसवा है। और जाहिर सी बात है, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमिल आखिर व ज़कर अल्लाह कसीरा। तो हमारी और आपकी जिम्मेदारी है कि इसका ख्याल करें। अच्छा, उसके बाद ايقظ اهله احيا ليله ايقظ اهله وشد مئزره شد مئزره अपने इजार को कस लिया करते थे, अपनी कमर कस लिया करते थे। इसका दो माना उलमा ने कहा, इसका एक माना तो यह है कि आदमी अल्लाह के नबी रिसातुस्सलाम रमजान के आखिरी अशरे में बीवियों से अलाहिदगी कर लिया करते थे, इबादत में मशगूल हो जाया करते थे। और दूसरा माना क्या है, दूसरा माना यह है कि पूरी तवज्जो इबादत में लगा दिया करते थे, पूरा वक्त अल्लाह ताला की इबादत पे लगा दिया करते थे। जैसे आदमी पूरे कामों से फारिग होकर के एक काम पर लग जाए, उस पर पिल पड़े, उसी पर आमादा हो जाए, इस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये हमारी और आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि इस बाकी वक्त की कदर कर लें। मोमिन वो कामयाब है, बंदा वो अल्लाह तबारक व तआला का कामयाब है मेरे भाइयों, जो अपनी आखिरत की तैयारी में सबसे ज्यादा फिक्रमंद हो, मौत के बाद की जिंदगी के लिए अपने आप को तैयार करने के लिए सबसे ज्यादा संजीदा हो गया हो, वो सबसे बड़ा कामयाब है, सबसे ज्यादा अकलमंद है, सबसे ज्यादा जीनियस
दुनिया में बहुत सारे पैमाने हैं अकलमंद के, जहीन, फतीन और जीनियस होने के। अल्लाह के नबी की ज़बान से अकलमंद वो है सबसे ज़्यादा मोमिन जो मरने के बाद के लिए तैयारी करता हो, सबसे ज़्यादा आखिरत को याद करता हो, मौत को याद करता हो। मेरे भाइयों, हमें नहीं मालूम कि हमारी ज़िंदगी वफा करेगी या नहीं करेगी, हम ये अय्याम भी मुकम्मल कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। इसलिए जो इबादत करें आखिरी समझ करके करें, रोज़ा ऐसे रखें जैसे आखिरी रोज़ा है, कुरान की तिलावत ऐसे जैसे आखिरी तिलावत है, नमाज की अदायगी ऐसे जैसे आखिरी नमाज है, क्याम की अदायगी ऐसे जैसे आखिरी क्याम हो सकता है। इस जज्बे के साथ, इस इखलास के साथ, सुन्नत की पाबंदी के साथ और पूरी आमादगी के साथ अदा करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमारी इबादतों को, हमारी टूटी फूटी मेहनतों को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए। अल्लाह अज़्ज़ा व जल जो भी हमें मौका मिल रहा है, अल्लाह तबारक व तआला हमें सेहत और आफियत के साथ और ज्यादा से ज्यादा उससे इस्तिफादा करने और उसे फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। हमारी नेकियों को अल्लाह तबारक व तआला कबूलियत के काबिल है तो कबूल फरमा ले, अगर कबूलियत के काबिल नहीं है तो भी अल्लाह तू अपने फ़ज़्ल करम से उसे काबिले कबूल बना करके कबूल फरमा ले, क्योंकि तू कबूल नहीं करेगा तो हमारी सारी नेकियां ज़ाय हो जाएंगी। इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, यकीनन नेकियां अल्लाह तबारक व तआला तक्वा शियारों की कबूल फरमाता है। अल्लाह ताला हमें और आपको इस पैमाने पर उतरने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबों को रमजान की इन सआदतों से, इन बरकतों से, इन नवादिशात से, इन खैर के लम्हात से फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।